थानसा हुआ जैसे चोरीलाम में 37 परसेंट बोट शेयर को भी लेकर थानसा लेकर हम लोग जीते कई जगह भी थानसा नहीं हुआ आज उस एरियाज में हम लोग के लोग सफर कर रहे हैं क्योंकि उस समय हम लोग ने अपने पर्सनल स्वार्थ के बारे सोचकर अपने लॉन्ग टर्म अपना भविष्य के बारे नहीं सोचा हम लोग वेट कर रहे हैं देख रहे हैं लेकिन अगर हम लोग एक दिल में एक बात रखना चाहिए आपको क्लियर अगर पावर में आकर हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं तो वो पावर का क्या मतलब अगर इंपॉर्टेंट पोजीशन में आकर गवर्नमेंट में आकर अगर आज हम लोग अपने लोगों को हेल्प नहीं कर सकते हैं तो उस गवर्नमेंट में उस गवर्नमेंट का बात करके हमारे लोगों को क्या फायदा हो रहा है और अगर मुझे और हम लोगों को लगता है कि हम लोगों के इमोशन के साथ हम लोगों के विश्वास के साथ कोई खेल रहा है तो हम लोग राइट right टाइम में राइट right डिसीजन भी लेने के लिए तैयार हैं और हम इसके बारे विचार करेंगे एवरीबडी शुड बी रेडी इफ वी आर नॉट बींग गिवेन राइट्स If we are not being given what was promised to us, if we are not given security for our identity, language, culture, land, our future, we should be ready to stay out of power also. There is no use being in government when you cannot help your people. If you cannot help your people, then it is a crime for us to enjoy a luxury life while our people are suffering. ये मेरा मैसेज है टू ऑल मेंबर्स तो आप लोग मेंटली होइए राइट टाइम में अगर हमें लगा कि हमारे लोगों के साथ खिलवाड़ हो रहा है विश्वासघात हो रहा है तो हम लोग हिचकिचाएंगे चाहेंगे नहीं टू वॉक अवे दिस इज माई क्लियर मैसेज गेटअप्रैंड कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन किंतु की पे हिच প্রতারণা মানুষকে ধোকাবাজি দিয়েছেন যাদের নামে বজ্জাতি করেছেন জাতি উপজাতির ঐক্যকে নষ্ট করবার জন্য চেষ্টা করছেন এবং তা নয় শুধু সরকারের অংশীদার দুই দুইজন মন্ত্রী লজ্জা করেন অভিনন্দন দেরি করতে এই বাজেট দেখেছেন আপনারা আমাদের এই গরিব মানুষ ত্রিপুরাজ্যের সারা এই গরিব মানুষগুলো যাদের হাতে টাকা নেই রোজগার নেই তারা কি চায় বাজেটের কাছে সরকারের কাছে কি চায় বিনা বিনামূল্যে স্বাস্থ্য পরিষেবা চায় বিনা বিনামূল্যে শিক্ষা ব্যবস্থা চায়